नमस्ते। कभी किसी छोटे बच्चे के साथ यूट्यूब चलाया है? अगर हाँ, तो नर्सरी राइम्स की इस अजीब सी लेकिन जबरदस्त पॉपुलर दुनिया से तो जरूर वाकिफ होंगे। ये एक ऐसी दुनिया है जो रंगों और धुनों से तो भरी है, पर कभी-कभी बिल्कुल बेतुकी सी लगती है। जरा इन लाइंस को देखिए। सारे बंदरों से हम क्या कहें, बस हाय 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 कहें। और इसी तरह हम अपने दांत ब्रश करते हैं। बंदरों से बातें और फिर सीधे दांत ब्रश करना, मतलब कोई कनेक्शन है? ये सब जोड़ा कैसे गया है, यही तो सवाल है। तो पहली नजर में देखने पर तो यही लगता है कि ये सब बस कुछ भी है, एक डिजिटल खिचड़ी, बेतरतीब। लेकिन क्या सच में ऐसा है? या फिर इस पूरे केओस के पीछे एक बहुत ही सोचा समझा फॉर्मूला काम कर रहा है? चलिए, आज इसी पहेली को सुलझाते हैं। तो ठीक है, शुरुआत करते हैं। जाहिर है ऊपर से तो सब कुछ अजीब लग रहा है, पर अगर हम थोड़ा और गहराई में जाएं तो पता चलता है कि ये सारे गाने असल में कुछ बहुत ही सिंपल, बहुत ही जाने पहचाने बचपन के थीम्स के आसपास ही घूमते हैं। जैसे कि पहला थीम है जू की सैर। पूरा का पूरा जू सॉन्ग बस इसी पर तो है। शेर, जिराफ, हिरण, हाथी, बंदर, एक एक करके सबसे मिलो और बस हाय आय आय बोलो। है ना सिंपल? एक ऐसी एक्टिविटी जिससे बच्चे तुरंत कनेक्ट कर लेते हैं। और फिर अचानक एकदम से हम आ जाते हैं दूसरे थीम पर, रोज के काम। सुबह उठकर मुंह धोना, कपड़े पहनना, लंच पैक करना और स्कूल जाना। ये सब वो चीजें हैं जो बच्चों की जिंदगी का हिस्सा हैं और उन्हें गाने में डाल दिया गया है। और हाँ, खाना कैसे भूल सकते हैं? तीसरा थीम यही है। मफिन मैन से मिलना हो या फिर मम्मी से कुकीज और पिज्जा मांगना, बहुत सारे गाने बस इसी एक सिंपल सी चीज के इर्द गिर्द घूमते हैं। खाना और खाने की इच्छा बच्चों की दुनिया का भाई बहुत जरूरी हिस्सा है ये। और आखिर में आता है चौथा और सबसे जरूरी थीम, बेसिक पढ़ाई लिखाई, मतलब एबीसी सॉन्ग। इसको इतनी बार इतने अलग अलग तरीकों से दोहराया जाता है कि बच्चों को अक्षर याद हो ही जाएं। सीधा, सिंपल और बहुत असरदार। तो थीम्स तो हमें मिल गए, चिड़ियाघर, रोज के काम, खाना, पढ़ाई। पर सिर्फ थीम से तो बात नहीं बनती। जो चीज इस कंटेंट को इतना पावरफुल बनाती है वो है इसका सबसे बड़ा हथियार, रेपिटेशन। जबरदस्त, जानबूझकर किया गया दोहराव। ये कुछ ऐसा है जैसे कोई गाना दिमाग में बस अटक कर रह जाए। और ये रेपिटेशन भी एक खास तरीके से किया जाता है। इसे कहते हैं कॉल एंड रिस्पॉन्स, मतलब एक तरह की सवाल जवाब वाली बातचीत। एक आवाज कुछ कहती है और दूसरी उसका जवाब देती है। इससे होता ये है कि बच्चे भी इसमें शामिल हो जाते हैं। उन्हें लगता है कि उनसे बात हो रही है। अच्छा, अब देखिए ये फॉर्मूला असल में काम कैसे करता है। जू सॉन्ग का हर एक अंतरा इसी पैटर्न पर बना है। स्टेप 1, एक आवाज आती है, ओ डैडी। स्टेप 2, बच्चे की आवाज जवाब देती है, से माय बेबी। स्टेप 3, फिर एक सिचुएशन बताई जाती है, जैसे जब हम शेर से मिलेंगे। स्टेप 4, फिर सवाल आता है, तो हम क्या कहेंगे? और स्टेप 5 आता है, एक बहुत ही आसान जवाब, बस हाय हाय हाय। बस यही फॉर्मूला हर जानवर के साथ रिपीट होता है। और सोचिए जरा, ये पैटर्न कितनी बार दोहराया जाता है? एक बार, दो बार? नहीं, पूरे 5 बार। एक के बाद एक, 5 अलग अलग जानवरों के साथ सेम टू सेम यही सवाल जवाब का स्ट्रक्चर। ये तरीका बच्चों के दिमाग में बात को पक्का करने के लिए ही बनाया गया है। चलो, ये रेपिटेशन वाली बात तो समझ में आ गई, लेकिन टॉपिक्स इतनी तेजी से क्यों बदलते हैं? एक पल में जू और अगले ही पल में बाथरूम, इसका क्या लॉजिक है? इसका भी एक कारण है। मकसद बहुत बहुत सिंपल है। बच्चे को एक सेकंड के लिए भी स्क्रीन से नजर हटाने का मौका ही मत दो। हम सब जानते हैं कि छोटे बच्चों का ध्यान कितनी जल्दी भटकता है, तो ये जो तेज रफ्तार वाला मैशअप स्टाइल है ना, ये उन्हें बस बांधे रखने के लिए ही है। ये टेबल देखिए, कहानी बिल्कुल साफ हो जाएगी। पहले जानवरों को हाय बोला, फिर अचानक दांत ब्रश करने लगे, फिर मफन मैन से मिलने चले गए और उसके बाद सीधे एबीसी सीखने लगे। कोई लॉजिकल कनेक्शन नहीं है, बस एक के बाद एक नया टॉपिक, ताकि बोरियत का कोई चांस ही ना रहे। तो अब तक हमने छोटे छोटे हिस्सों को समझा। अब जरा एक कदम पीछे हटकर इस पूरी तस्वीर को देखते हैं। ये जो कंटेंट बनाने का तरीका है, ये आज की यूट्यूब जनरेशन की मीडिया के बारे में हमें क्या बताता है? तो जो फॉर्मूला हमने डिकोड किया, उसके मेन पॉइंट्स क्या हैं? पहला, जबरदस्त रेपिटेशन। दूसरा, आसान सवाल जवाब। तीसरा, बच्चों से जुड़े जाने पहचाने थीम्स। चौथा, बहुत तेज पेस। और पांचवा, बीच बीच में ऑसम या हाई फाइव जैसी पॉजिटिव बातें कहना।
सोचिए, पहले की जो नर्सरी राइम्स होती थीं और आज की ये यूट्यूब राइम्स, दोनों में कितना फर्क है। पहले की राइम्स में एक पूरी कहानी होती थी, वो धीरे धीरे चलती थीं, एक ही थीम पर फोकस करती थीं। और आज तो थीम्स का मैशअप है, रफ्तार बहुत तेज है, और इसे बनाया ही इसलिए गया है ताकि इसे लगातार देखा जाए, एक के बाद एक। तो हमने सारे टुकड़े जोड़ लिए, थीम्स, रेपिटेशन, तेज रफ्तार, सब देख लिया। पर इन सबसे जो सबसे जरूरी बात निकल कर आती है, वो क्या है? वो ये है कि ये सिर्फ गानों का एक कलेक्शन नहीं है, ये एक प्रोडक्ट है। एक ऐसा प्रोडक्ट जिसे बड़ी होशियारी से दो चीजों के लिए इंजीनियर किया गया है। एक, यूट्यूब का एल्गोरिदम, और दो, एक छोटे बच्चे का दिमाग। हर एक रेपिटेशन, हर एक तेज कट, सब कुछ सोच समझकर डाला गया है ताकि व्यूज बढ़े, एंगेजमेंट बढ़े। और यहीं पर हमारे सामने एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा होता है। जब मीडिया को इंसानों के लिए नहीं बल्कि एल्गोरिदम को खुश करने के लिए बनाया जाने लगे, तो ये हमारे बच्चों को आखिर सिखा क्या रहा है?